आपने कभी सोचा कि जापान की बुलेट ट्रेन का मुंह आगे से इतना लंबा क्यों होता है, जबकि नॉर्मल ट्रेन का इंजन कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। लेकिन बुलेट ट्रेन की शक्ल ऐसी क्यों कर दी? दरअसल इसके पीछे एक साइंस छुपी है। बुलेट ट्रेन दौड़ती है 300 किलोमीटर की रफ्तार से। तो इतनी रफ्तार से जब ये ट्रेन किसी सुरंग में जाकर बाहर निकलती है तो हवा को ठीक तरीके से काट नहीं पाती और काफी हैवी साउंड पैदा करती थी। तो इससे जापान वाले हो गए परेशान और उन्होंने देखा इस किंगफिशर पक्षी को, जिसकी चोंच लंबी होती है और वो साइलेंट तरीके से पानी में घुसकर मछली को पकड़ लेती है। तो ऐसी किंगफिशर की चोंच की तरह बुलेट ट्रेन का इंजन करते ही पूरी ट्रेन का फालतू का साउंड खत्म ही हो गया। बताओ, इतने बड़े इंजीनियर को एक पक्षी का सहारा लेना पड़ा।